Now next we are discussing about the life cycle of a moth. Here you can see a picture. In many insects like butterfly and moth, बटरफ्लाई और मोथ में क्या होता है, एग्स आर लेड ऑन द सरफेस ऑफ लीव्स. तो एग्स वो कहाँ पर देते हैं, लीफ के पत्ती पर देते हैं. जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे लीफ पे एग्स ले किए हुए हैं. मॉस्किटोज ले एग्स इन वाटर. मॉस्किटोज एग कहाँ देते हैं, पानी में. Eggs of butterfly, moth and mosquitoes first hatch into tiny larva. सबसे पहले वो किस में कन्वर्ट होते हैं, tiny larva में. The larva of butterflies and moth are called caterpillars. और मोथ के और बटरफ्लाई के जो लार्वा होते हैं, जब वो एग से लार्वल स्टेज में आते हैं तो हम उनको कैटरपिलर्स भी कहते हैं. द लार्वा अंडरगो सर्टेन चेंजेस टू फॉर्म प्यूपा. और यही लार्वा जो है उसके बाद इसमें कुछ चेंजेस आते हैं और वो प्यूपा फॉर्म करता है. फ्रॉम प्यूपा द अडल्ट एनिमल इज़ फॉर्म्ड. और प्यूपा से एक अडल्ट एनिमल जो है वो फॉर्म होता है. दस द लाइफ साइकिल ऑफ एन इंसेक्ट शोज़ 4 स्टेजेस. इस वजह से जो इंसेक्ट का लाइफ साइकिल है वो 4 स्टेजेस शो करता है. एग, एग के बाद लार्वा, लार्वा के बाद प्यूपा और प्यूपा के बाद अडल्ट फॉर्म हो जाता है. इन बर्ड्स द मेथड ऑफ रिप्रोडक्शन इज़ डिफरेंट. बर्ड्स में रिप्रोडक्शन का मेथड अलग होता है. बर्ड ले एग्स इन द नेस्ट. वो क्या करते हैं, अपने घोंसले में अपने एग्स देते हैं. देयर बेबी बर्ड दैट हैच लुक एग्जैक्टली लाइक देयर पेरेंट्स. वो एकदम अपने पेरेंट्स के जैसे दिखते हैं. एंड लाइक इन द फ्रॉग्स एंड इंसेक्ट्स. ऐसा इसलिए लिखा गया है क्योंकि जो इंसेक्ट और फ्रॉग होते हैं वो अपने पेरेंट्स जैसे नहीं दिखते हैं. इन मैमल्स यंग वंस आर बोर्न डायरेक्टली. और मैमल्स में यंग वन डायरेक्टली बोर्न होते हैं जैसे ह्यूमन बींग्स. एंड लुक सिमिलर टू देयर पेरेंट्स. और अपने पेरेंट्स के जैसे ही दिखते हैं.